गर्मी बहुत तेज थी, जंगल सूख चुका था। एक छोटा सा खरगोश भूखा और थका हुआ अकेला बैठा था। तभी वहाँ आया एक बड़ा शांत हाथी। उसने खरगोश को देखा और रुक गया। उसकी आंखों में चिंता थी। हाथी ने अपनी सूंड से पेड़ से फल तोड़ा और धीरे से खरगोश के सामने रख दिया। खरगोश ने मुस्कुराकर फल खाया। अब वो अकेला नहीं था, एक सच्चा दोस्त उसके पास था। अब दोनों साथ चल पड़े, एक नई शुरुआत की ओर, जहाँ दोस्ती ही सबसे बड़ा सहारा थी।